आज का फैक्ट सुनने के बाद आप भी हैरान हो जाओगे। सबसे पहले बनानास में रेडियो एक्टिविटी होती है। ये सुन के हैरान मत हो जाना, क्योंकि केले में नेचुरली पोटेशियम होता है और उससे थोड़ी बहुत रेडियो एक्टिविटी जनरेट होती है। पर कोई टेंशन की बात नहीं है, आप इसे खा सकते हो, बिल्कुल सेफ है। नेक्स्ट, टर्टल्स के कुछ स्पीसीज इतने लॉन्ग लिविंग होते हैं कि वो 100 साल तक जिंदा रह सकते हैं, क्योंकि उनकी बॉडी स्लो एजिंग प्रोसेस फॉलो करती है। नेक्स्ट, ऑक्टोपस के पास एक अमेजिंग एबिलिटी होती है कि वो अपने रंग को बदल सकते हैं सिर्फ अपने इमोशंस और सराउंडिंग्स के हिसाब से। अगर वो थोड़े डरे हुए होते हैं तो अपने बॉडी के कलर को ब्लैक या रेड कर लेते हैं। है ना कमाल की बात। फॉलो फॉर मोर वीडियोस।